खत्म कर ले। नहीं नहीं यार, अरे अबे साले, हेलो। हाँ अरे क्या दिक्कत हो रही है यार तेरे, समझ नहीं आ रही है क्या प्यार से? मतलब यार इतने साल के रिलेशन तू ऐसा खत्म करेगी क्या मेरे साथ? हाँ यही। अरे नहीं यार देख, बेकार में। आपके पास मैसेज होगी ना किसी हेलो। लड़ाई खत्म करने से होती है ये चीज़ें थोड़ी, कि तू में टंकी होगी क्या? बढ़ाई जा रही लड़ाई, बढ़ाई जा रही है यार अरे किसी के लिए चाहिए। बेकार में। क्यों नहीं समझ आ रही तेरे? क्या हो गया है? रुकिए ज़रा, 2 मिनट होल्ड कर। हेलो। हाँ बोल, कुछ नहीं। अरे मेरा मत दिमाग ख़राब कर, मैं तुझे इतना बता रहा हूँ अभी। क्यों यार, क्यों बेकार में पड़। दो मिनट रुकिए। खत्म करना चाह रही है, खत्म कर ले। दो मिनट होल्ड करिए जरा। कुछ नहीं, ये घगने आया पार्क मसाला। बोल। अरे मैं वही तो तेरे से कह रहा हूँ यार, देख मेरी बात सुन, कोई फायदा है इन बातों से? बात खत्म करते हैं, तू बेकार में बात बढ़ा रही है यार। चल हो गई गलती, अब खत्म कर। 2 मिनट रुक जा जरा, 2 मिनट रुक जा। के देने का ना सब क्या है? कोई फायदा नहीं है, बेकार है भाई। समझ नहीं आ रही क्या तुम्हें है? अरे भाई इधर तो आओ। अरे भाई साहब प्रैंक शूट हो रहा है, प्रैंक। इधर तो आओ। हाँ बता, क्या चाह रही है तू? खत्म करना चाह रही है? ये चाह रही है कि खत्म हो सब कुछ? 2 मिनट वेट कर। नहीं नहीं यार, अरे परेशान कर रहा है यार एक बंदा, बस 2 मिनट रुकिए ज़रा। होल्ड कर, होल्ड कर। लेके जाते हैं वो।
परेशान कर, मत परेशान कर यार, मत परेशान। 2 मिनट रुकिए जरा। 哎呦我的妈！ क्या हो गया भाई? 你看妈， है? सालो हक दो मेरे पे, हक दो। इसको ऐसे इतना परेशान है। ये कौन है? मजाक कर रहे थे। वो स्पीकर में से Sorry, हम आपके साथ मजाक कर रहे थे, प्रैंक कर रहे थे। देखो सामने कैमरा लगा हुआ है। ये गन नकली है भाई, वो भी भाई अपने साथ। भाई आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ये यही कर रहे थे ना, काली काली। यही कर रहे थे ना, मजाक कर रहे हैं। अरे कुछ नहीं यार, एक हगने के मूड में बैठा हुआ है यहाँ पे। Was a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember, you're discreet out. Get ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. 'Cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change. Everybody